आज हमारे पास एक गाड़ी आई है, कस्टमर की कंप्लेंट है, गाड़ी चलते चलते अचानक बंद हो गई है। अब हम इसमें देखेंगे कि गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है, क्या चेक लाइट आ रही है, वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो गाड़ी है इसके अंदर मैं इग्निशन ऑन कर रहा हूँ, तो यहाँ पे इंजन चेक लाइट ऑन है, बहुत सारी चेक लाइट ऑन है, बट यहाँ पे इंजन चेक लाइट अलग ही दिख रही है आपको। ये कुछ ना कुछ इंजन मैनेजमेंट सिस्टम में कुछ माल फंक्शन आ चुका है। इस वजह से इसको कैसे ट्रबल शूट करना है, इसका रूट कॉज क्या है, ये हम आइडेंटिफाई करेंगे। यहाँ पे हम देख रहे हैं गाड़ी का इग्निशन ऑन कर रहे हैं। अभी मैं इसको क्रैंक करके देखता हूँ गाड़ी में, देखो चालू होती है कि नहीं। ये गाड़ी सेल्फ में ले रहा हूँ लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। मतलब कस्टमर की जेन्युइन प्रॉब्लम है कि इस गाड़ी के अंदर सडनली बंद हो गई है बट चालू नहीं हो रही है। ठीक है, तो इसको हम प्रॉब्लम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। अभी इग्निशन ऑन है, मैं इसमें ओबीडी लगा के, ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक लगा के चेक कर सकते हैं कि क्या क्या ट्रबल कोड्स आ रहे हैं। तो मैं यहाँ आप देख सकते हो कि ये जो है ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक टूल है, स्कैन टूल है, इसको मैं यहाँ से डीएलसी को कनेक्ट कर चुका हूँ ट्रबल शूट करने के लिए। ये डीएलसी है और यहाँ पे स्कैन टूल में एक स्कैन प्लस एक्स हमारा सॉफ्टवेयर है, उसको हम ऑन करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं कि ये हमारा जो है एक सॉफ्टवेयर है जिसमें इंटेलिजेंट डायग्नोसिस हमारा सॉफ्टवेयर में कैसे कनेक्ट करना है, इसमें ट्रबल शूट कैसे करना है। तो ये VCI कनेक्ट हो गया, रीड विन, डिकोड विन, ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेता है गाड़ी के अंदर। तो फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं कि मैंने ये गाड़ी को अभी DLC कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे देखेंगे तो हेल्थ रिपोर्ट में मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये सिस्टम स्कैन हो रहा है। हेल्थ रिपोर्ट में इंजन मैनेजमेंट सिस्टम है, यहाँ पे एंटर करेंगे। यहाँ पे देख रहे हैं कि बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं, क्या हमें चाहिए। यहाँ पे रीड फॉल्ट कोड में मैं क्लिक करूँगा तो ये सारे जो कोड आ रहे हैं, DTC कोड बोलते हैं इसको, है ना। जैसे ये करंट में है, ये हिस्ट्री में है, ये हिस्ट्री अदर्स में है, ये करंट में है। इस तरीके से ये इतने सारे कोड आ रहे हैं। अब ये प्रॉब्लम कहीं ना कहीं यही एक प्रॉब्लम होगी जिसमें से गाड़ी चालू नहीं हो रही है या स्टार्ट नहीं हो रही है, क्रैंक ले रही है बट स्टार्ट नहीं हो रही है। तो ये जो प्रॉब्लम है इसको मैं एक रूट कॉज निकालूंगा कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। एक एक DTC कोड को मैं यहाँ पे रेक्टिफाई करूँगा और उसको प्रॉब्लम को फिक्स करूँगा। सो यहाँ पे आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये जो P1112 करके जो हमारा DTC कोड आ रहा है वो करंट में दिखा रहा है। तो ये बेसिकली प्रॉब्लम है इस गाड़ी के अंदर, जो कि SRC लो फॉर पीरियड ड्यूरेशन ऑफ एयर टेम्परेचर सेंसर का बता रहा है। एयर टेम्परेचर सेंसर मीन्स यहाँ पे मैं ये देखने वाला हूँ कि ये प्रॉब्लम जो है बेसिकली इंटेक सिस्टम में है, जो कि HFM सेंसर से रिलेटेड हो सकता है। महिंद्रा में उसको HFM सेंसर बोलते हैं, बाकी में MAF सेंसर बोला जाता है। तो यहाँ पे HFM सेंसर से रिलेटेड कुछ DTC कोड बता रहा है। इसके बाद यहाँ पे बता रहा है रेशियो कैलकुलेट टू मेजर मास एयर फ्लो बैंक, मतलब ये भी आपका एयर फ्लो जो कितना आ रहा है वो इसमें प्रॉब्लम बता रहा है कि कितने अमाउंट ऑफ एयर आ रही है। तो बेसिकली ये भी आपका प्रॉब्लम कहीं ना कहीं HFM सेंसर का है। यहाँ पे अगला जो दिखा रहा है P0113, तो यहाँ पे HFM सेंसर टेम्परेचर एवं मैक्सिमम लिमिट बता रहा है। तो ये भी कहीं ना कहीं HFM सेंसर का ही प्रॉब्लम है। अब उसमें प्रॉब्लम कुछ भी हो सकती है, फ्यूज़ हो सकता है उसका, कोई आपका ब्लोन हो गया हो, या आपका कुछ रिलेटेड कोई फ्यूज़ होगा, रिले होगा, या वायरिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होगी। 0340 ये आपका DTC कोड है जो केम सॉफ्ट पोजीशन सेंसर से रिलेटेड है। फ्रेंड्स, यहाँ देख रहे हैं कि जितने भी कोड हमारे इसके अंदर DTC कोड दिख रहे थे, अब उसको वन बाई वन हम एक एक जो है DTC कोड को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। ताकि ये फ्यूज बॉक्स है, इंजन कंपार्टमेंट का फ्यूज बॉक्स है। ज़्यादातर EMS सिस्टम के अंदर इंजन कंपार्टमेंट का जो फ्यूज बॉक्स है मेजर वहीं पे आपका जो है फ्यूज इससे रिलेटेड होता है। हालांकि इस गाड़ी के अंदर फ्यूज बॉक्स का जो लोकेशन है अलग अलग है। जैसे ये बैटरी टर्मिनल माउंटेड जो है आपका एक फ्यूज बॉक्स दिया हुआ है, ये आपका इंजन कंपार्टमेंट पे आपका फ्यूज बॉक्स दिया हुआ है जो कि इसका कवर है। एक आपका पैसेंजर कंपार्टमेंट पे आपका फ्यूज बॉक्स दिया हुआ है। तो ये 3 लोकेशन अलग अलग हो सकते हैं फ्यूज बॉक्स की। बट यहाँ पे इंजन मैनेजमेंट सिस्टम में हम देख रहे हैं कि मेजर जितने भी हमारे फ्यूज, रिले
हमको जो मिलने वाले हैं ये यहाँ पे मिलने वाले हैं जो इंजन कंपार्टमेंट के अंदर है। देख रहे हैं कि इससे रिलेटेड हमारा जो HFM सेंसर से रिलेटेड क्या फ्यूज़ दिया हुआ है। तो यहाँ पे रिले देख रहे हैं सबसे पहले ऊपर से, तो ये कूलिंग फैन का है। ये अलग अलग जैसे भी हमारे यहाँ पे फ्यूज़ दिख रहे हैं, यहाँ पे हाई बीम दिख रहा है, EMS दिख रहा है, यहाँ पे EGR हॉर्न दिया हुआ है। ये सारे जितने भी फ्यूज़ दिए हुए हैं अलग अलग दिए हुए हैं। HFM का 10 एम्पियर का फ्यूज़ दिख रहा है। तो HFM से रिलेटेड यहाँ पे एक फ्यूज़ है हमारा, इसको मैं चेक करूँगा सबसे पहले कि ये ब्लोन हो गया है या कुछ प्रॉब्लम है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो हमारा HFM सेंसर का जो फ्यूज़ है वो ऊपर से चौथे नंबर पे 1 2 3 4, ये चौथे नंबर पे यहाँ पे देख रहे हैं कि मिसिंग है, जो कि 10 एम्पियर का फ्यूज़ यहाँ पे होना चाहिए, है ना, वो मिसिंग है। तो वो मैं यहाँ पे 10 एम्पियर का फ्यूज़ नए फ्यूज़ के साथ में रिप्लेस करेंगे, वो भी उस फ्यूज़ को मैं चेक करके लगाऊंगा। सो यहाँ मैं देख रहा हूँ कि एक जो फ्यूज़ हमारा वो था, ब्लोन हो गया था या मिसिंग था, तो उसके लिए मैं सबसे पहले नए फ्यूज़ के साथ में लगाने वाला हूँ। तो नया फ्यूज़ हमारा ये 10 एम्पियर का दिया हुआ है, इसको मैं चेक करूँगा सबसे पहले, चेक करके ही मैं वहाँ पे लगाऊंगा। ये पकड़िए थोड़ा सा, यहाँ पे सबसे पहले मल्टीमीटर को मैं सेट कर दिया हूँ कंटिन्यूटी पे, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ, ये मतलब अब यहाँ पे कंटिन्यूटी आ रही है, मीन्स ये फ्यूज़ सही है और इस फ्यूज़ के साथ में मैं लगाऊंगा वहाँ पे, तो प्रॉब्लम कहीं ना कहीं सॉल्व होनी चाहिए। मैं अभी श्योर नहीं हूँ कि ये प्रॉब्लम एक ही प्रॉब्लम है, हो सकता है कि इसके अलावा भी एक दो और इससे रिलेटेड दिक्कत हो, बट अभी मैं ये लगा रहा हूँ, हमें मिला है ये नया फ्यूज़ लगाता हूँ यहाँ पे, ये नया लगा दिया। यहाँ पे देख रहे हैं कि HFM सेंसर हमारा यहाँ पे इंटेक मैनिफोल्ड में यहाँ पे लगा हुआ है। अब HFM सेंसर की मैं थोड़ा सा एक कनेक्टर लूज कनेक्शन है, इस वजह से भी ये दिक्कत आ रही होगी। तो यहाँ पे मैं इसको वापस से पूरा अच्छे से लगा दिया, जो कि इंटरलॉक अच्छे से कनेक्ट हो गया है। तो ये एक आपका फ्यूज़ था, दूसरा आपका HFM सेंसर का कनेक्टर लूज था, ये मैंने प्रॉपर फिक्स कर दिया है फॉल्ट कोड करके। तो यहाँ पे हेल्ड दिखा रहा है, हिस्ट्री में आ गया है और हेल्ड में आ गया है, मतलब ये तीनों प्रॉब्लम जो थे हमारे सॉल्व हो चुके हैं। यहाँ पे एक अभी करंट में बता रहा है प्रॉब्लम, केम सॉफ्ट सेंसर नो सिग्नल एरर। तो इसके लिए मैं देखना चाह रहा हूँ कि अभी इसमें क्या हो सकता है। तो मैं जाऊँगा फाइनली केम सॉफ्ट सेंसर के पास, वही मैं वहाँ पे चेक करूँगा कि जाके कि क्या दिक्कत है। तो गाइस यहाँ पे मैं ये देख रहा हूँ कि केम सॉफ्ट पोजीशन सेंसर है कहाँ, लोकेशन पहले आइडेंटिफाई कर रहा हूँ। तो ये है हमारा इंटरकूलर, इंटरकूलर मैंने यहाँ पे खोल लिया है। इंटरकूलर खोलने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये केम सॉफ्ट है, केम सॉफ्ट असेंबली। तो यहाँ पे एक सेंसर दिया है केम सॉफ्ट का। तो यहाँ पे मेरे को ये दिख रहा है कि एक जो कनेक्शन है केम सॉफ्ट सेंसर का वो लूज कनेक्शन दिख रहा है, ओपन सर्किट है यहाँ पे, ये लूज कनेक्शन, इस वजह से ये एरर आ रहा है, ठीक है। तो ये मैं इसको वापस से कनेक्ट कर देता हूँ। ये प्रॉब्लम बेसिकली कब आती है, जब गाड़ी कहीं चल रही हो प्रॉपर, कहीं मार्केट में काम कराया हो कस्टमर ने, और उस टाइम पे सर्विस के दौरान या किसी और जगह पे ऐसे कुछ टेक्नीशियन क्या करते हैं, जल्दी जल्दी में काम करते हैं और वहाँ के जो कनेक्शन है वो लूज़ रह जाता है। तो इस वजह से भी चलते चलते गाड़ी कभी बंद हो जाती है, वो लूज़ कनेक्शन की वजह से। जितने भी दिख रहे हैं हिस्ट्री में, हेल्ड में दिखा रहा है, यहाँ पे केम सॉफ्ट पोजीशन सेंसर अभी बता रहा है। अब मैं इसको बैक करके वापस से रीड फॉल्ट कोड करूँगा तो ये जो है चेंज हो जाएगा। अभी मैंने जितने भी प्रॉब्लम यहाँ पे देखा है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है लगभग, है ना। मैं गाड़ी चालू करके एक बार देखता हूँ। ये देख रहे हैं कि गाड़ी जो है हमारी चालू हो गई है। अभी जितनी भी प्रॉब्लम यहाँ पे थी मैंने सॉल्व कर दिए थे उसको, जो जो प्रॉब्लम थी आपके सामने है। यहाँ पे रीड फॉल्ट कोड में मैं वापस जाता हूँ तो यहाँ पे सारे हेल्ड में दिखा रहे हैं, हेल्ड हिस्ट्री, हिस्ट्री हेल्ड, मतलब ये प्रॉब्लम जो है हमारी कहीं ना कहीं सॉल्व हो चुकी है। अब मैं इसको क्या करूँगा, क्लियर फॉल्ट कोड करूँगा। तो क्लियर करता हूँ, एक बार गाड़ी ऑफ करूँ। यहाँ पे फ्रेंड्स देख रहे हैं आप कि मैं वापस से रीड फॉल्ट कोड में गया तो नो ट्रबल कोड दिखा रहा है, क्योंकि जितने भी प्रॉब्लम थे मैंने उसको सॉल्व कर दिए हैं। और इसके बाद क्लियर फॉल्ट कोड किया था मैंने, तो सारे जो हिस्ट्री में दिख रहे थे वो क्लियर हो गया है। और अभी आप देख सकते हैं क्लस्टर मीटर पे वहाँ पे कोई इंजन चेक लाइट भी नहीं दिख रही होगी, और प्रॉब्लम हमारी गाड़ी के अंदर जो था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है।
ये देख रहे हैं कि अभी जो मैंने प्रॉब्लम आपको दिखाया था, यहाँ पे इंजन चेक लाइट ऑन थी और गाड़ी क्रैंक करने पे गाड़ी चालू भी नहीं हो रही थी। बट अभी की कंडीशन में आप देख सकते हैं कि इंजन चेक लाइट भी नहीं आ रही है और गाड़ी प्रॉपर जो है चालू भी हो चुकी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी गाड़ी प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। तो अब मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए प्रॉब्लम के साथ।